जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक शख्स जंगल में जा रहा था। बादल से आवाज़ आई कि जाओ फला आदमी के बाग को पानी से शैराब कर दो। बादल वहाँ से हटा और एक मैदान में जा बरसा। वो तमाम पानी एक नाले से होता हुआ उसके बाग की तरफ बहने लगा। वो आदमी उस पानी के पीछे चल पड़ा। देखता क्या है कि बाग वाला आदमी बेलाचा लेकर अपने बाग को पानी दे रहा है। उससे पूछने लगा कि भाई बताओ तुम्हारा नाम क्या है। उसने बता दिया। फिर कहा कि ए शख्स तू मेरा नाम क्यों पूछ रहा है। कहने लगा कि मैं जा रहा था, अचानक बादल से आवाज आई कि फला आदमी के बाग को पानी से शैराब कर दो। बादल बरसा और वही पानी है जो तू अपने बाग को दे रहा है। उसने तेरा नाम लिया था, अब बता तेरा ऐसा तो क्या अमल है। कहने लगा जब तूने पूछ लिया तो सुन ले कि मैं अपने बाग की आमदनी का एक हिस्सा सदका करता हूँ, दूसरा हिस्सा अपने अहलो अयाल के खाने पीने और जरूरत के लिए इस्तेमाल करता हूँ और तीसरा हिस्सा इसी बाग पर खर्च करता हूँ। उसने कहा कि बस यही वजह है कि रब तेरा बाग पालता है और बादल तेरी नौकरी करता है।